ये रही अपनी नई वाली 390 जो कि है 349 सीसी की, और कोई एक्स्ट्रा अलग से बैजिंग नहीं है, बस खाली इसकी चेसी जो है वो ब्लैक कर दी गई है और एक डिज़ाइन का फ़र्क दिया गया है बस। यहाँ पे ये है गाइस, ये हल्का सा जो पीछे देख रहे हो ये एग्जॉस्ट नोट सुन लेते हैं भाई इसका।